हमने देखा है कि जब से कोविड-19 आया है तब से लोगों में बीमारियों ने जकड़ रखा। खांसी होना, बुखार आना, जुकाम होना, पेट दर्द होना, सांस फूलना, बार बार बुखार का आना आदि। कोविड-19 की वजह से लोगों में इम्यूनिटी कम होने की शिकायतें पाई गई है। तो इसी इम्यूनिटी को बूस्ट करने के लिए हम लाए हैं एक ऐसा प्रोडक्ट जो आपकी इम्यूनिटी सिस्टम को बूस्ट भी करेगा और बीमारी से भी बचाएगा। इसी को ध्यान में रखते हुए हम आपके लिए लाए रिएचर का एक अद्भुत प्रोडक्ट रियो तुलसी, जो दे आपको और आपके परिवार को बीमारियों से लड़ने की ताकत। हमने इसे 5 प्रकार की तुलसी का प्रयोग करके बनाया है, जैसे वन तुलसी, रामा तुलसी, श्यामा तुलसी, फ्रेंच तुलसी, स्वीट तुलसी। इसमें हमने कुछ खास इंग्रेडिएंट्स का भी प्रयोग किया है, जैसे करक्यूमिन, जिंजर, पाइपराइन। इसके बेनिफिट्स इस प्रकार है: बूस्ट्स इम्यूनिटी, एंटीऑक्सीडेंट, antimicrobial, adaptogenic, helps in stress management, good for heart health, appetizer, good for digestive health, good for skin health, useful in cough cold, helps in relieving mucus, good for joint health, good for liver health,